दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जो हवा में उड़ने वाली चिड़िया की गर्दन ही उड़ा दे? भाई ये कोई कल्पना नहीं, ये हकीकत है। इसका नाम है पेरेग्रिन फाल्कन। दुनिया में सबसे तेज उड़ने वाला पंछी। जहां आम पंछी 50 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ता है और दूसरी तरफ ये फाल्कन 360 किलोमीटर की रफ्तार से नीचे गिरता है। इतनी तेज तो हमारी कार भी नहीं चलती। दोस्तों, इसके शिकार करने की तकनीक का नाम है स्टू, मतलब आसमान से नीचे की तरफ डाइव करना, वो भी पूरी ताकत से। ऐसा मानो कि जैसे कोई मिसाइल नीचे की तरफ गिर रही हो। और जब ये हमला करता है ना, तो शिकार को सिर्फ झटका महसूस होता है, ना कोई दिशा का अंदाजा, ना कोई आवाज, सीधा गर्दन पे वार और शिकार